Artlist.io. Music licensing reimagined. Artlist.io. Music licensing reimagined. वो भी लगा मारेंगे। दर्द होने लगा। हाँ, प्रैक्टिस ना है ना बेटा, जब तो प्रैक्टिस कहते हैं। पहले से तो बहुत प्यारे आए यार, बहुत बढ़िया। कितनी है ये? 11 वर्ड पर मिनट। Artlist.io. कितनी है ये? एक्यूरेसी पहले मेरी 73 आई थी ना, नहीं 83 आई थी। एक्यूरेसी हाँ, जेन स्पेस का 0 और पिछली बार मैंने कितने करे थे भाई? 221 वर्ड लिखे थे मैंने, सही है नहीं? नहीं पूरे लिखते दो नहीं 52 गलत रहते हैं। आपके 42 गलत गए हैं, 254 गलत लिखे हैं। अरे नहीं मतलब दे दो मिनट मैंने पिछला वाला सेव तो करो, शट डाउन करो। पिछला वाला नहीं करा था मैंने, स्क्रीनशॉट इसका ले लिया? है? ले लिया? Music उसका licensing इसका reimagined. ले लिया? नहीं ले, कैसे लेना है? सेव हैं? कंट्रोल शिफ्ट नहीं, विंडो शिफ्ट एस, विंडो विंडो शिफ्ट एस विंडो शिफ्ट एस। लिखवाया तो था मैंने। कितने कितने का लेना है देखो। पूरे का ले लिया बस। आ गया भी स्क्रीनशॉट। Artlist.io. अभी कौन देना है? काट दो। अब क्या करना है? हो गया क्या हो गया? दिख रहा है? हाँ, दिख रहा है ना? भैया है? Music licensing reimagined. वे देखो इसकी देखो। और 3 मिनट में एक पेज खत्म हो गया। जल्दी कर, अभी कहाँ खत्म हो गया? अभी तो आधा पेज रह रहा है। नहीं विंडो शिफ्ट यानी कि बढ़िया है, बढ़ जाएगी? बढ़ जाएगी? क्या पता बढ़ गया। भैया इसके चलते हुए हटे हो गया क्या? अटैक 4 करो, अटैक 4। आइटम 4 और तो वापस ऊपर वाला Music licensing reimagined. शटडाउन कर दो। हाँ, शॉर्टकट कैसे करो? क्या है जरूरी है? विंडो एक्स 2 बार यू, विंडो एक्स और विंडो एक्स 2 दो बार यूज अच्छा 2 बार यू। यार और ज़्यादा सीखोगे। अभी तुम्हारे इस बात पे यूट्यूब की वीडियो डलेगी। टीम की स्टोरी याद रखो कितने तरह की, शट डाउन किस तरह से करते हैं, 2 तरीके बताने और तीसरा करके दिखाना। दो तरीके से मैंने इसको ये वाला बताना है। पहला तरीका माउस से हम स्टार्ट बटन पर जाएंगे, पावर बटन पर क्लिक करेंगे, शट डाउन आ जाएगा यहाँ से। दूसरा तरीका दूसरा तरीका ऐड F4 करेंगे, ऐड 4 शट डाउन, ठीक है। ये मतलब और फिर ये तीसरा तरीका ये हमारा, तीनों की एक लाइन बना लो अच्छी अच्छी।
मैं लिख के कैसा लिख बोलना के है? याद कर लो किस तरह से कैसे बोलना है। बोलना है? हाँ बताओ सही बार कैसे बोलना है? पहले कैसा स्टेप बाय स्टेप। Artlist.io. चल इसका लिख, यूज वाले का लिख, कैसे लिखेगा? तुम बताओ भैया किसका किसका देखो कल बताया लिखवा ना। देना यहाँ आ रहा है तो जहाँ कहाँ आया 5 मिनट गया हैं? 5 मिनट गया कहाँ पढ़ रही है तू तो बिल्कुल ऐसे कर रही है तुमने तो रुक जा देख लो भैया आ जा अरे यार देख लिखा तू Music licensing reimagined. चाबी ये रखी। देखा इसका टेस्ट देख के जाओ पूरा। क्या है बात टेस्ट चल रहा है। ये कर रहा है करीब करीब 6 महीने या साल होने के बाद। क्या मैं आप 6 महीने या 1 साल गैप हो गया इसको सेटिंग करके। थोड़े हुए बातें भी हाँ भैया एक महीने था तो वापस हाँ बस करेंगे पबजी में किसी Artlist.io. जी काम कर रहा है कि बोला काम कर रहा है कि बोला अच्छे अच्छे कीबोर्ड यहाँ मैं अगर तेरे को लेकर तेरे से टाइप हो जाएगा। कर दो हैं? कर दो भाई यूएस लगाई भाई ये सूचना। Music licensing reimagined. कितना वायरलेस वायरलेस से सेल डालने पड़ेंगे तो तेरे। वायरलेस चार्ज देगी बस कंफ्यूज क्यों हो रहा है? आराम से कर। पता है हाथों को आराम देना हो ना तो आराम आराम से सही सही टाइपिंग करो और जब हाथ को आराम मिल जाए फिर स्पीड दिखाओ दोबारा। एक्यूरेसी 90 प्लस आनी चाहिए, ज़्यादा काम है तो मार बहुत लगी आज। एक्यूरेसी 90 प्लस Artlist.io. 80 के आसपास 80 का बहुत किसकी? नहीं, एक तो बहुत ज़्यादा है। इसके सामने अभी तो 2 पेज पे ही हुए पूरे। 2 पेज होने वाले हैं। हाँ 7 मिनट हो गया है कितने 3 ये ऑफिस का टेस्ट है। ये तो 7 मिनट हो गया Music licensing reimagined. लव ने 9 मिनट में 9 मिनट 36 सेकंड में करा था। 3 पेज। हाँ 3 पेज। कौन है वो है अभिषेक वो वाला Artlist.io. नहीं है अच्छा चप्पल उधर उतार ना गीली होगी आज। पर मेरी तो सूखी है, हम तो बॉल में है ना। ना मांस आने में गीली होंगी। मैंने खुद उतार रखी है। जितनी नहीं भी आ आ रहा रही चप्पल है बाहर चप्पल उतार के आ जाओ ना, क्या दिक्कत है? पैर छप जाएंगे ना ज़्यादा। पैर गीले हो जाएंगे। Music क्या? licensing पर पैर यहाँ गीले कहाँ तो जाएंगे अगर तालाब बह रहा है। आ जाना चप्पल उतार के। कोचिंग एक मंदिर है मंदिर वहाँ का विद्या मंदिर एक है मेरे दोस्त का इंस्टीट्यूट, वो वहाँ पे है हरियाणा में। वहाँ चप्पल उतार के बिठाता है सबको। रुपया 3 रुपया तुम्हारे घर के बगल में तो एक हाँ Artlist.io. नहीं नहीं हाँ मैं आज तक खत नहीं देखा ना कोई बच्चा पेंट पकड़ बैठा कोई वीडियो देख रहा है कोई कुछ कर रहा है यहाँ रहता है। पर नहीं तो वीडियो कॉल में बोल देते हैं। मैं भैया मैं वहाँ वीडियो देख रहा तुमने अच्छा खासा बोल Music दिया licensing देख reimagined. जा क्या कर फिर रहे हो? बात हम उन पे चिल्ला रहे हैं भैया सुन लो हम पेपर वो तो यहाँ का होना है यार फिर सुन के नहीं दे रहे फिर छोड़ के यार कैमरा घुमा रहा है क्या पर लगवाया था बेटा बहुत मार लगी थी। क्या पर लगवाया था जो बोल रहा है तरफ से बस आंसर मारेंगे। 15 मिनट हो जाए पूरा पूरा हम नहीं होगी तेरा 12 मिनट Artlist.io. देखो शिफ्ट के बटन कैसे दबा रहा है अभिषेक। वो शिफ्ट के बटन कैसे दबा रहा है, गलती इससे भी हो रही है बहुत ज़्यादा। ये 1 साल बाद कर रहा है टाइपिंग। मैं ना ये उसकी सारे टेस्ट में क्या कर दूंगा याद जाएगी अब जिसकी भी स्पीड 300 ऊपर आया करेगी हाँ एक्यूरेसी के साथ। गिव इट डालोगे पर कम से कम 2 पेज करेगा। Artlist.io. वो नहीं, 5 मिनट का करवा लो वो नहीं चलेगा। 5 मिनट का करवा लो मेरा अब ये 5 मिनट में तेरा मैं चाहता हूँ कि आने वाले समय में तुम 30 मिनट का कराता हूँ ना उसमें उतनी स्पीड आनी चाहिए। कितने बार से खा रहा है अभी 30 मिनट के भी होंगे टेस्ट।
अब हो जाएगा भैया इतना तो तुम्हारे Music सारे सर्किट licensing स्पीड हाँ तो reimagined. हम निकलेंगे यहाँ से क्या हो जाएगा क्यों नहीं होगा, ये नहीं होगा। क्यों नहीं होगा तो नहीं? अभी नहीं तुम सब चीज बोल सकते हो पर ये नहीं बोलो। स्कूल में जाओगे वहाँ भी सिस्टम मिलेगा, हमारे वाले में आप जब जाएगा ठीक है। वहाँ जाते साथ अपना 10 मिनट प्रैक्टिस क्या Artlist.io. क्या कोड क्या गलती पे गलती कर रहा है। आराम से कर, अब जल्दी मत कर, एक्यूरेसी लानी है अच्छी तरह, Music Hey, कैसे जाते हैं licensing साहब? reimagined. सही करने से इतना सही करेगा उतनी ज्यादा एक्यूरेसी बढ़ेगी। एक भी गलती मत कर, 100% एक्यूरेसी आएगी। मेरी आई थी 2 दिन आई है और 2 बार आई थी 100%। हाँ 100%। हाँ दिखाऊंगा तुझे लोग बड़े हो गए स्क्रीन शॉट यार गलती नहीं आ रही। चालू करना पीसी दिल्ली गया हो आज? दिल्ली में गया बारिश दिल्ली गया दिल्ली। अब तो वैसे मौसम खराब है कोई बात थोड़ी है Artlist.io. हेड ऑफिस गया भी है, हाँ बाहर का बड़ा चक्कर नहीं भेजा ना पॉइंट, देख के बड़ी बड़ी बना रहे हो उसकी तो बनी रही है ना, देख के तुम्हारे डलेगी नहीं है। तो ना ऐसा Music करके licensing reimagined. साउंड भी डालो भैया, और क्या साउंड साउंड ना डालना बंदूक वाला डालो। ये डालेंगे ये साउंड तो उसका आएगा ना अपने आप, कीबोर्ड पे अच्छा हम बोल रहे हैं ये वाला साउंड इसे काट दो। कीबोर्ड का साउंड ऑफ कर ये वाला साउंड इसका साउंड ऑफ कर देना, Artlist.io. 40 की स्पीड तो आ जानी चाहिए। आ जाएगा ये थक चुका है, 40 का तो कम से कम 30 आ जाएगी अभी तुम ले लो आवाज। 3 चलो ले लो। आज तो मैं ना होगा है लिखा है Music ये ना होगा licensing नन्ही reimagined. बाकी के कैसे आ गए? मैं मेरा भैया ना तो है। फिजिकली खराब है हमारे, ऐसे लग रहा है कुछ सारे वर्ड में बोलते हैं जल्दी। इतनी अच्छी तो एक लाइन बंदा। Artlist.io. मैं कीबोर्ड भी लगी है कीबोर्ड मेरे इसमें डालना 1 year gap and typing। आ रहा है कुछ भी Music Hello, कुछ भी licensing reimagined. सब्सक्राइब की वीडियो में डाल दो। मतलब सब्सक्राइब करो लाइक करो रखिए कमेंट भी कराओ फिर भाई अपलोड करो ना मैं एकदम वो हाँ राशि कार्ड निकलने आया फिर मैंने खोल दिया ऐसा सारे तेरे कितने 15 मिनट 54